सतलुज और ब्यास नदियां उफान पर थीं। गांव लुधियाना के पास एक छोटा सा इलाका रामपुर पूरी तरह जलमग्न हो गया। खेतों में खड़ी फसलें बर्बाद हो गईं और घरों में पानी भर गया। गांव के लोग छतों पर शरण लिए हुए थे। 10 साल का गुरप्रीत अपनी दादी के साथ बैठा ऊपर आसमान की ओर देख रहा था, मानो बारिश से रहम की भीख मांग रहा हो। लेकिन तभी गांव के युवाओं ने कमाल कर दिखाया। ट्रैक्टरों और नावों की मदद से उन्होंने लोगों को सुरक्षित स्थानों तक पहुंचाया। गुरुद्वारे में लंगर शुरू हुआ और सभी ने एक दूसरे की मदद की। ये बाढ़ सिर्फ तबाही नहीं लाई, ये पंजाबियों की एक